अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स कैसे हैं? आप लोग सब खैरियत से हैं ठीक ठाक हैं व्यूअर्स आज मैं बहुत ही आसान डिश एक आपके लिए लाया हूँ थोड़ी सी टाइम कंज्यूमिंग है लेकिन है बड़ी ईजी तो आज मैं बना रहा हूँ आपके लिए मटन लेग रोस्ट इसकी रेसिपी मैं शेयर करता हूँ आपसे ये मैंने अवन में बनाया लेकिन इसको चूल्हे के ऊपर पतीले के अंदर बड़ा आसानी से बनाया जा सकता है तो मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करता हूँ इसकी और देखें कैसे बनाते हैं हम एक बॉल ले लेंगे और उसके अंदर हम डालेंगे चार टेबल स्पून वनेगर आप कोई भी वेनेगर इस्तेमाल कर सकते हैं मैंने यहाँ पर फ्रूट वेनेगर लिया है और इसके अंदर डालेंगे अब हम दो टेबल स्पून कुकिंग ऑयल कोई भी आप रिफाइंड कुकिंग ऑयल इसके अंदर यूज कर सकते हैं दो टी स्पून इसके अंदर हम डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर दो टी स्पून इसके अंदर हम डालेंगे नमक दो टी स्पून इसके अंदर हम डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च तीन टी स्पून हीप इसके अंदर हम डालेंगे लहसुन और अदरक का पेस्ट दो टी स्पून इसके अंदर हम डालेंगे अब हुआ जीरा और फिर तमाम इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छी तरीके से मिक्स करके इसका एक मैरिनेट तैयार कर लेंगे अब हम ले लेंगे हमारी बकरे की रान तकरीबन दो केजी के जी के करीब ये रान है ये देखें पूरी रान है इसको हमने साइड में इसके जो जॉइंट के पास एक कट लगवा लिया था ताकि इसको हम इस तरीके से कट लगा के फोल्ड कर सकें और इसकी हड्डी भी तुरवा ली थी ताकि हमारे बर्तन के अंदर ये इजीली फिट हो जाए अब एक फोक की मदद से इसके अंदर आप इसको प्रिक कर लें अच्छी तरीके से दोनों साइड पर हमने जो मैरिनेट तैयार किया था अब इसको इसके ऊपर लगा लेंगे दोनों साइड्स पे और अच्छी तरीके से इसको मैरिनेट करेंगे फिर इसको हम फ्रिज में रख लेंगे कम से कम आपको इसको दो घंटे रखना है फ्रिज में मैंने इसको ओवरनाइट रखा है फ्रिज के अंदर लेकिन मिनिमम दो आवर्स तो रिक्वायर्ड है अब इसको हम एरूमिनियम फॉइल से कवर करके फ्रिज में रखते थे मैरिनेट होने के लिए अब मैं इसको 12 घंटे बाद निकाल रहा हूँ फ्रिज के अंदर से तकरीबन ओवरनाइट मैंने इसको रखा था और उसकी साइड में चेंज कर दूंगा इसको और फिर इसको हम बेक करेंगे ओवन के अंदर 176 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर एल्यूमिनियम फ़ॉल कवर करके एक घंटे के लिए एक से सवा घंटे के लिए हम इसको पेक करेंगे और उसके बाद निकालेंगे इसको और इसकी साइड को चेंज करेंगे और एक डेढ़ घंटा इसको और पकाएंगे जब तक इसका गोश्त जो है वो गल ना जाए इसको ओवन में डालने से पहले एक ग्लास पानी इसके अंदर आप ऐड कर दीजिएगा जो मैं आपको दिखाना भूल गया हूँ पलटने के बाद उसकी हड्डी थोड़ी ऊपर की तरफ है तो हम एक कट लगा देते हैं ताकि हड्डी नीचे हो जाए ताकि हम इसको इजीली कवर कर सकें अब इसको बेक होते हुए तकरीबन ढाई घंटे टोटल हो गए हैं अब इसको एक नाइफ़ की मदद से हम चेक करेंगे कि इसका गोश्त जो है वो गल गया है या नहीं नाइफ हम इसके अंदर डालेंगे अगर इजीली अंदर चलेंगे तो इसका मतलब गोश्त जो है हमारा वो गल गया जी जी हमारा गोश्त गल गया अब इसको हम निकालते हैं हमारी मज़ेदार रान जो है वो तैयार हो चुकी है फुली बेक होकर अब इस रान को हम एक दूसरे बर्तन के अंदर शिफ्ट कर देते हैं और जो इसके अंदर ट्रे के अंदर जो जूसेस बचे हुए हैं उसको हम एक बॉल के अंदर निकाल देते हैं ताकि वो हम रान के साथ उसको खा सकें ट्राई करते हैं हमारे जबरदस्त मटन लेग को ये कैसा बनाया पहले इसको काटते हैं और मैं दिखाता हूं कि कितना जूसी और सॉफ्ट बनाया इसके ऊपर आप चाट मसाला डाल के भी खा सकते हैं देखिए माशाल्लाह बिल्कुल गल गया है उसको मैं स्लाइस करता हूँ उसके देखें कितना माशाल्लाह जबरदस्त गलावा लेग रोस्ट देखें मटन लेग जब हमारा रोस्ट हो जाता है तो उसके साथ इसके जूसेस जो हैं वो नीचे ट्रे में या पतीले के अंदर रह जाएंगे ये जूसेस आप कलेक्ट कर लें अलग से और इसको उसके ऊपर डालें जब आप इसको काव कर लें इसके बाद और इसको आप इंजॉय कर सकते हैं बड़ा मजेदार इसका जायका होता है देखें माशाल्लाह थोड़ा सा लींबू भी हम इसके अंदर डालते हैं इसके अंदर लींबू भी हमने डाला है चाट मसाला भी आप इसके अंदर डाल सकते हैं और इसको हम इंजॉय करते हैं बिस्मिल्ला सो जूसी एंड सो टेंडर मजा आ जाता है इसको खाते हुए इसको ब्रेड के साथ भी खा सकते हैं सैंडविच बना के भी खा सकते हैं और इसकी एक और रेसिपी मैं बनाता हूँ जब ये बच जाता है थोड़ा तो इसको हम अलग अलग श्रेड करके टमाटर के अंदर एक सालन भी इसका बनाते हैं जो बड़ा मज़ेदार बनता है तो व्यूवर्स उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी इसको बनाएं और इन्जॉय करें और मुझे कमेंट में बताएं कि आपने जब रेसिपी बनाई तो कैसा आपका रिजल्ट आया और कोई भी आपको मशवरा चाहिए हो या कोई गाइडेंस चाहिए हो इस बारे में तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं थैंक यू वेरी मच गुड लक अल्लाह हाफिज़